بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما ارسلناك الا رحمه للعالمين صدق الله العظيم ناظرين اور سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سعیدی چینل میں ایک بار پھر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہے سعیدی چینل آپ کا خیر مقدم کرتا ہے اس چینل پر آٹھ روزہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خطابات کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے جس کی ایک نشست آپ سن چکے ہیں آج کی ہماری یہ دوسری نشست ہے آج کی اس دوسری نشست میں ہماری گفتگو کا موضوع آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارکہ کے احوال عجیبہ اور خصائص و امتیازات کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت اور پیدائش کے وقت کیا عجیب احوال اور کیا امتیازات اور خصائص ہوئے آج کی اس مبارک مجلس میں ہم سنیں گے انشاءاللہ تعالی ناظرین یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے آج 6 ربیع الاول سن 1442 ہجری بروز سنیچر ہے ربیع الاول اس مہینے کا جو نام ہے ربیع الاول کا نام کیوں پڑا تمہیدی مجلس میں تمہیدی گفتگو میں ہم نے سنا تھا کہ ربیع الاول اس نام کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ ربیع مانا فصل بہار موسم بہار سرسبز و شادابی اور چونکہ یہ مہینہ اس وقت آیا تھا جبکہ فصل بہار کا ابتدائی زمانہ تھا موسم بہار کا ابتدائی وقت تھا سرسبز و شادابی تھی اس وقت یہ مہینہ آیا تھا جس کی وجہ سے اس کا نام ربیع الاول ہوا تھا لیکن ہمارے علماء نے ہمارے بزرگان دین نے سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تحقیقی مطالعہ کرنے والوں نے ربیع الاول کی ایک بہترین وجہ بتلائی ہے کہ ربیع الاول کو ربیع الاول کیوں کہا جاتا ہے دراصل ماہ ربیع الاول کی آمد سے ماہ ربیع الاول کے آنے کے وقت ساری کائنات کو خوشی اور مسرت کا پیغام ملا دنیا کی سب سے بڑی مسرت دنیا کی سب سے بڑی بہار اور دنیا کی سب سے بڑی سرسبز و شادابی اسی مہینے کی یعنی ربیع الاول کی ابتدا میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں ہم انسانوں کو حاصل ہوئی اسلام کے داعی برحق محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش اس ماہ ربیع الاول کی ابتدائی تاریخ میں ہوئی ہے دنیا کا دائمی غم اسی ماہ میں ختم ہوا دنیا کی تاریکی اور اس پر چھائی ہوئی ظلمت اسی مہینے میں ختم ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا میں تشریف لا کر ظلم و ستم کو ختم فرمایا عدل و انصاف کی تعلیم دی چنانچہ بقول علماء تحقیق 12 ربیع الاول 25 اپریل سن 571 عیسوی بروز پیر صبح کے سہانے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آفتاب ہدایت صلی اللہ علیہ وسلم کا طلوع اور ظہور ہوا مشہور یہی قول ہے یہی تاریخ ہے ھذا هو المشهور عند الجمهور یہ البدایہ والنہایہ کی عبارت ہے ھذا هو المشهور عند الجمهور البدایہ جلد 2 صفحہ 260 پر اس طرح یہ تاریخ ولادت النبی صلی اللہ علیہ وسلم مذکور ہے مورخین نے 12 ربیع الاول کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت اور پیدائش کی اور بھی تاریخیں بیان کی فلکیات کے ماہر محمود فلکی نے 9 ربیع الاول کو
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत और पैदाइश की तारीख करार दिया है। हजरतुल अल्लाम अल मुहद्दिस मौलाना सैयद अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह ने, इसी तरह अल्लामा शिबली रहमतुल्लाह अलैह ने भी महमूद फलकी की तहकीक को तस्लीम किया है और सही करार दिया है, यानी 9 रबीउल अव्वल। नाजरीन और सामईन, आज की हमारी गुफ्तगू का मौजू है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत और पैदाइश के अहवाल अजीबा और खसाइस व इम्तियाजात। चुनांचे आपकी विलादत के अहवाल अजीबा को हम मुख्तसर अंदाज में इस तरह सुनते हैं कि आपकी वालिदा माजिदा हजरत आमिना फरमाती है कि मुझे बहुत देर के बाद पता चला कि मैं हामिला हूं, अय्याम हमल से हूं। मगर ये हमल भी अजीब था कि आम तौर से जब बच्चा मां के पेट में होता है तो मां को तकलीफ होती है, बोझ महसूस होता है, लेकिन मुझे तकलीफ ही महसूस नहीं हुई। हजरत आमिना फरमाती है कि मुझे कोई तकलीफ ही महसूस नहीं हुई, अलबत्ता मुझे कुछ बदले बदले हालात नजर आने लगे, बदले बदले हालात मुझे महसूस होने लगे। वो कैसे हालात थे, वो क्या हालात थे और वो क्या अजीब अहवाल थे? हजरत आमिना फरमाती है कि जब मैं कहीं जाने लगती तो मैं देखती कि एक हवा का झोंका आता है और हवा के झोंके की वजह से दरख्त मेरे सामने मेरे आगे झुक जाते हैं, तो इस तरह मैं अपने सामने दरख्तों को झुकता हुआ देखती। इसी तरह हजरत आमिना फरमाती है कि अय्याम हमल में जब मैं पानी भरने के लिए जमजम के चश्मे पर पहुंचती तो जमजम के चश्मे पर पहुंचने के बाद मैं देखती कि जमजम के चश्मे का पानी किनारे पर और ऊपर आ जाता और मैं आसानी से जमजम के चश्मे से पानी भर लेती। फिर जब मैं पानी लेकर वापस होने लगती तो जमजम का पानी नीचे उतर जाता। इसीलिए मक्का की औरतें जब मुझे देखती तो मुझे रोक लेती और मुझे कहती कि आमिना तुम मत जाना, तुम्हारी वजह से पानी हमें आसानी से मिल जाता है। यह अजीब हालत थी कि जमजम का पानी हजरत आमिना के लिए किनारे और ऊपर आ जाता। इसी तरह हजरत आमिना फरमाती है कि मैं ये भी देखती कि अगर मुझे धूप में कोई काम करना होता तो बादल का टुकड़ा आता और बादल का टुकड़ा आकर मेरे ऊपर साया कर देता और उस साये में मैं अपना काम आसानी से कर लेती। ये सब चीजें मुझे अजीब लगती, यानी दरख्तों का झुक जाना, इसी तरह जमजम के पानी का ऊपर आ जाना, इसी तरह बादल के टुकड़े का साया करना। हजरत आमिना फरमाती कि ये चीजें और ये बातें मुझे अजीब लगती। इसी दौरान और इन्हीं अय्याम हमल में हजरत आमिना ने एक ख्वाब भी देखा जिस ख्वाब की ये ताबीर बतलाई गई कि तुम्हारे यहां एक ऐसी मुकद्दस हस्ती पैदा होने वाली है और एक ऐसी अजीम और मुबारक शख्सियत आने वाली है जो सारी इंसानियत के लिए हिदायत का जरिया होगी। बीबी आमिना आगे एक और बात और एक अजीब बात फरमाती है कि जब विलादत का दिन करीब आया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन करीब आया तो एक सुर्ख सितारा आसमान पर चमकने लगा। तौरात में यह निशानी थी कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा होंगे तो आसमान पर एक सुर्ख सितारा, एक लाल सितारा चमकेगा। यहूद हमेशा इसी फिक्र में रहते थे और उस सुर्ख सितारे को वो तलाश करते थे। जब वो सुर्ख सितारा उन्हें नजर आया तो अब वो अपने ही यहूदियों की औरतों को तलाश करने लगे कि कौन सी यहूदी औरत हामिला है और उसके यहां
विलादत का वक्त करीब है, लेकिन जब उन्होंने यहूदी औरतों में किसी को नहीं पाया तो एक शख्स मक्का मुकर्रमा आया और उसने खानदान कुरैश में मालूम किया कि खानदान कुरैश में कौन सी औरत हामिला है और विलादत का वक्त करीब है। जब उसे मालूम हुआ कि बीबी आमिना के यहां विलादत का वक्त करीब है तो उसने चीखना चिल्लाना और वावेला करना शुरू कर दिया कि लोगों, नबुवत और रिसालत अब बनू इसहाक से बनू इस्माइल की तरफ मुंतकिल हो गई, नबुवत हमसे चली गई है। तो इस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत और पैदाइश के वक्त भी ये वाकया पेश आया। यह हवाले अजीबा थे। अब हम सुनते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के बाद और पैदाइश के बाद कुछ खास बातें जो पेश आई, कुछ इम्तियाजात जो हुए वो क्या है। बीबी आमिना फरमाती है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई तो कुछ अजीब से वाकियात पेश आए। उनमें से एक ये कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को विलादत के बाद और पैदाइश के बाद मैं लिटाने लगी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला के लिए सजदा किया, गोया कि आप ऐसे हो गए जैसे सजदे की हालत होती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया में तशरीफ लाते ही, पैदा होते ही दुनिया को एक अल्लाह की तरफ बुलाया, एक अल्लाह के लिए सजदा करने का मैसेज और पैगाम दे दिया, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इसी मकसद के लिए दुनिया में तशरीफ लाए थे। आगे हजरत बीबी आमिना फरमाती है कि दूसरी खास बात यह कि किसरा बादशाह के महल के 14 कंगूरे गिर गए। किसरा बादशाह के महल के 14 कंगूरे गिर गए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत की वजह से, जिसका मतलब यह था कि अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के बाद से किसरा बादशाह के खानदान में 14 बादशाहतें बाकी रहेंगी, 14 बादशाहतें चलेगी और 14 बादशाहतों के बाद किसरा की सल्तनत और बादशाहत का सिलसिला खत्म हो जाएगा। चुनांचे तारीख में मजकूर है कि हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने खिलाफत में किसरा बादशाहत का सिलसिला खत्म हो गया। तो ये खास बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत के वक्त पेश आई। इसी तरह हजरत आमिना फरमाती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के बाद आसमान के सितारे नीचे झुक गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत की वजह से आसमान के सितारे नीचे की तरफ झुक गए, जिससे ये इशारा दुनियाए इंसानियत को दिया गया, ये पैगाम दिया गया कि लोगों, जिस तरह आसमान की मखलूक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के बाद झुक गई है, इसी तरह जमीन वालों तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को मानो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस पैगाम को लेकर आए हैं उसे तस्लीम कर लो। और आसमान के सितारों के झुकने में यह भी पैगाम था कि जिस तरह आसमान के चमकीले सितारे झुक गए, आपके ताबे हो गए, तो इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को जो मानेगा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर जो ईमान लाएगा, तो वो भी सितारों की तरह चमकेगा, जैसे कि सहाबा चमके। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्हाबी कन नुजूम फबिअय्यिहिम इक्तदैतुम, मेरे सहाबा सितारों की मानेंगे। बहरहाल एक खास बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत के वक्त जो पेश आई वो ये कि फारस के आतिशकदे में तकरीबन 1500 साल से 1500 साल से
जो मुसलसल आग जल रही थी और आग वो अब तक बुझी नहीं थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बा सआदत से वो आग भी खत्म हो गई, वो आग भी बुझ गई और इस तरह से जुल्म और तारीकी के खत्म होने का इशारा मिल गया। तो इस तरह ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के वक्त अहवाले अजीबा और आपकी विलादत के बाद चंद खसाइस और इम्तियाजात हैं जो आपके सामने बतलाए गए, बयान किए गए। और भी तफसील है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बा सआदत के मुतालिक। इंशाअल्लाह आइंदा मजालिस में भी हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बा सआदत के मुतालिक तफसील सुनेंगे। हमारे बकिया खुतबा और उलमा और हमारे असातिज़ा जामिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बा सआदत के मुतालिक तहकीकी बात आपको बतलाएंगे। इंशाअल्लाह आइंदा कल के लिए भी आप इंतजार करें और सईदी चैनल पर ऑनलाइन सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मुबारक सिलसिला आप समाप्त फरमाएं, सुने और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक तमाम तर तफसीलात को जानकर अपनी जिंदगी में उन्हें बसाने की, उन बातों पर अमल करने की हम पूरी पूरी फिक्र करें। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए और जो कोताहियां हमसे हुई है उसे माफ फरमाए। सईदी चैनल पर आप जो कुछ सुन रहे हैं, सईदी चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और उसे शेयर करें और हमें शुक्रिया का मौका इनायत फरमाएं। आखिर में एक शेर पर हम अपनी बात को खत्म करते हैं कि वो आए जिनके आने की जमाने को जरूरत थी, वो आए जिनके आने की जमाने को जरूरत थी, वो आए जिनकी आमद के लिए बेचैन फितरत थी। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।